नमस्कार, मैं शालिनी। आज मैं आपको अपने शरीर की इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए एक बहुत अच्छी सी रेमेडी बतलाती हूँ। देखिए, ये हनी है। हनी में हम डाल देंगे ब्लैक पेपर पाउडर। बिल्कुल ये सब प्योर होना चाहिए। अपने घर का बना हुआ हो तो अच्छा होता है, बाजार का कोई भरोसा नहीं होता। इसमें डाल देंगे सौंठ का पाउडर और साथ ही डाल देंगे यष्टि मधु का पाउडर। ये सब चीज़ों को डालकर हम इसको मिक्स करेंगे। बहुत ही अच्छी सी रेमेडी है। आप इसे कम से कम सुबह में एक बार लें और शाम में एक बार ले लें, तो ये हमारे शरीर की गर्मी को बढ़ाए रखता है और तब हमारे इस मौसम के चेंज के प्रभाव को शरीर पर पड़ने नहीं देता है। साथ ही साथ हम इस चेंज वाले मौसम में, सर्दी से गर्मी होने वाले मौसम में, कोई भी वैसा रसीला फल नहीं खाएंगे। इस तरह का जो फल होता है, जो पानी से भरा हुआ होता है, उसको हम थोड़ा अवॉइड करेंगे। 1/4 चम्मच हल्दी का पाउडर भी मिला सकते हैं और इसे भी मिक्स कर देंगे। जब मौसम बदलता रहता है तो अक्सर लोगों को सर्दी, खांसी, बुखार वगैरह हो जाता है। वो सिर्फ इस कारण ही होता है कि उनके शरीर में को मौसम के परिवर्तन को सहने की क्षमता कम होती है, इस कारण होता है। बस आप इतना ही ध्यान रखें कि इस बदलते मौसम में अगर सर्दी, खांसी, बुखार हो तो दवा बिल्कुल ना लें। आप अगर दवा लेते हैं तो आपकी इम्यून सिस्टम और कमज़ोर होती जाती है। उसे आप ऐसे ही छोड़ दें, अपने आप 2 दिन में ठीक हो जाता है। बुखार तो बिल्कुल 2 दिन में ठीक हो जाता है। बुखार, सर्दी, खांसी वास्तव में हमारा दोस्त होता है, हमारे शरीर का दोस्त होता है। जैसे ही हमारे शरीर में 5 तत्वों में से किसी भी एक तत्व की कमी होगी, इम्बैलेंस होगा, तो सर्दी, खांसी, बुखार आता है। तो वैसे में आप कोई भी दवा लेना बिल्कुल ही अवॉइड करें, बिल्कुल ना लें। अपने शरीर को खुद से व्यवस्थित होने दें। बेहतर है थोड़ा खाना पीना भी बंद कर दें, जैसे मैंने अभी आपको बतलाया। इस तरह की चीज़ों को आप लेंगे तो आपके शरीर में गर्मी बढ़ेगी, अपने आप शरीर बैलेंस होने लगेगा और सर्दी, खांसी, बुखार खुद ब खुद चला जाता है। उसके लिए किसी भी मेडिसिन की ज़रूरत नहीं होती है। सर्दी, खांसी, बुखार होगा तो शरीर में दर्द होगा। आप बेहतर है अपने कमरे में थोड़ा धुआं कर लें, उपला वगैरह जला करके, और थोड़ी इस तरह की गर्म चीज़ें ले लें और साथ ही साथ पूरा एकदम से शरीर को गर्म करें। मतलब अच्छा से पूरा कपड़ा पहने और शरीर को पूरी तरह से ढक कर और सो जाएं। बिल्कुल आराम की मुद्रा में चले जाएं। तो उससे आप देखेंगे अपने आप 1-2 घंटे के बाद गर्माहट पैदा होगी और बुखार भी उतरता है और शरीर हल्का भी होने लगता है। साथ ही साथ बिना दवा का आप पूरी तरह से ठीक हो जाएंगे। शरीर खुद से अपने आप को बैलेंस कर लेता है और वो खुद को ठीक भी कर लेता है। उसको बहुत ज़्यादा खाना नहीं देना है। आप बिल्कुल हल्का फुल्का कुछ, बहुत भूख लगे तो हल्का फुल्का कुछ अपने खाने में शामिल कर सकते हैं और इस तरह की इम्यून बढ़ाने वाली चीज़ों को लें। आप अपने आप ठीक हो जाएंगे, किसी भी दवा की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी।